आप यहाँ का अंदाज़ा लगा सकते हो कि यहाँ पे कितनी तेज़ हवाएं चल रही है। और ये है हमारे गमले। ये फूल लगाए हुए हैं, काफ़ी खूबसूरत है। यहाँ पे बहुत सारे गमले लगाए हुए हैं। और यहाँ का मौसम जो है पूरा ठंडा है, ठंडा इलाका है। यहाँ गर्मियों में भी ज़्यादा गर्मी नहीं होती है। और शीत ऋतु में यहाँ का टेम्परेचर बहुत ठंडा हो जाता है, -15-20 डिग्री के करीब।